मैं सूरवीर का वंशज, सूर्यपुत्र सा महान हूँ। आंधी ना हिला सके ऐसा मैं अड़िग चट्टान हूँ। चिंतित क्यों, भयभीत क्यों, मैं क्यों इतना परेशान हूँ। भयभीत हो, मैं सर्वशक्तिमान हूँ। मैं सहनशील गंभीर, मैं समुद्र सा धैर्यवान हूँ। मैं सीमित समीर नहीं, खुद में विशाल तूफान हूँ। अंधकार में प्रकाश सा, सूर्य सा तेजवान हूँ। इर्द गिर्द न देखूं मैं, खुद में अद्वितीय पहचान हूँ।